जानवरों के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट्स जिनके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा, और आखिरी वाला तो ऐसा है जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। नंबर 1, लकड़बग्घा एक ऐसा जानवर है जो भोजन के लिए शेरों को भी मारता है। नंबर 2, हाथी एक ऐसा जानवर है जो 5 किलोमीटर दूर से ही पानी का पता लगा सकता है। नंबर 3, शुतुरमुर्ग एकमात्र ऐसा जीव है जो खाना खाने के बाद उसे पचाने के लिए कंकर और पत्थर खाता है। लास्ट वाले को देखने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दे। नंबर 4, भेड़िया इतना खतरनाक होता है कि एक भेड़िया एक रात में 100 भेड़ बकरियों को मार सकता है। क्या आपने इसे देखा है? कमेंट में जरूर बताना।